तो चलो संडे को कुछ रंगीन बनाया जाए। तो स्कूल खुलने के बाद ये था मेरी बेटी का पहला संडे। तो संडे को कुछ इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आज मैंने ब्रेड से 3 in 1 रेसिपीज़ ट्राई की। तो सोचा सबसे पहले बनाया जाए इससे सैंडविच, फिर ब्रेड पकोड़ा और साथ में ब्रेड रोल्स। मुझे याद है जब भी संडे होता था, हम छोटे थे तो मम्मी हमारे लिए कुछ ना कुछ डिफरेंट बनाती थी। तो अब माँ का फ़र्ज़ मुझे ही पूरा करना है क्योंकि अब मैं भी एक माँ हूँ। तो इसलिए अपनी बेटी की प्लेट को अच्छे से सजा के उसमें हरी चटनी, दही और सॉस दिया। और तीनों ही मेरी बेटी के फेवरेट हैं, तो वो कंफ्यूज हो रही थी क्या खाऊं और क्या नहीं खाऊं। पूरे हफ्ते संडे का ही इंतज़ार होता है और जब संडे आता है तो बहुत ही इंजॉय करते हैं। लास्ट में कुल्फ़ी के साथ एंड अप